functions. Because basically we were doing and we started our chapter with marketing functions. So let me revise these marketing functions once again. First was gathering and analyzing market information, means whenever you decide to produce or launch a product, you will not be starting the production unless and until you haven't surveyed the market. You engage yourself in what market research, you just interview the prospective buyers, ask their priorities, ask their choice, ask their interest, see the market trend, and then you will be starting the production of the product. So this is what we call gathering and analyzing market information. So this is your first step, right? Means first function. And all the function students, that they will run in chain. Sare function chain mein chalenge, right? So then we have market planning. Aapne ye dekh liya ki logon ko kya chahiye, market mein kis cheez ki demand hai. Now you will start planning. You will be setting your objective and accordingly you will start the production. Aur planning mein, first book mein planning ka ek chapter hai. After completing this chapter, we will start that. लेकिन प्लानिंग का मीनिंग मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर में बताया होता है, थिंकिंग इन एडवांस अबाउट फ्यूचर, व्हाट इज टू बी डन, हाउ इट इज टू बी डन एंड बाय होम इट इज बीइंग डन. सो दिस ऑल इज टू बी डिसाइडेड अंडर योर प्लानिंग एंड हियर बाय यू विल बी डिसाइडिंग कि आपको सामान कितना बनाना है और आपका मार्केट में कितना शेयर आपको एक्वायर करना है. इट मींस कि अंडर प्लानिंग फर्स्टली वी सेट द ऑब्जेक्टिव. So hereby you set the objective. आपने ये decide किया कि already मेरे TVs का example, TVs की मत लिखना, cell phones लिख देना या smart TV लिखना, because TVs nowadays no company is producing, right? Book पुरानी है, reprinting ही हुई है, editing नहीं हुई, book में कोई changes नहीं हुई. Then third step, this all we have done with product designing. मैंने इसके बारे में मैं हमेशा कहती हूँ, it is an engineering function. You sit with your engineers. You just decide कि मेरे को product की क्या shape बनानी है, क्या size बनाना है. You just decide the module and you can say nano module of the product. छोटे size का product का design. कई बार आपने देखा होगा architecture या engineers लोग, मैं हमेशा ये example देती हूँ, देवी तालाब में जब पीछे बोलते हैं माता की गुफा बननी थी तो उन्होंने पहले छोटा सा module रखा था frame करवा के in glass box. So people used to visit into the main temple and they displayed it near the entrance. कि इस तरह का structure हमारा अभी बनने वाला है. So same is here कि आपने product बनाने से पहले उसका nano model तैयार करना है. ठीक है, किस size का होगा, कितने weight का होगा, क्या उसकी color scheme होगी, क्या उसका finishing होगा, everything you decide. So this is your third function. Then standardization, आपको पता ही है, to bring the uniformity in your product. Standardization technique as given by Taylor. In his scientific management, that also we use. Then grading, सामान की quality को लेके आप उसका categorization करते हो. That is classification of the good based upon its size and quality etc. That is what grading. Then इसका full fledged हमने topic किया है packaging. It is a process of deciding the package of a product, a wrapper of the product, so that the essential characteristics of the product can be preserved. Then labeling. Labeling is a process to draw the label, to design the label, which will describe the product and which will give the important information related to the product. So this labeling also we have done with full fledged topic हमने किया. Then branding. Now the time has come when you have to assign the name to your product. आपने अपने product का एक नाम रखना है जिसके वजह से और जिससे लोग आपके सामान को market में पहचानेंगे, आपके सामान को के बारे में जानेंगे. This also we have completed customer support service. आपने customer care center खोलने हैं जहाँ पे लोग complaint कर सकते हैं, जहाँ पे आप उनकी complaints को handle करेंगे. So toll free number you have to decide. This is a separate department and this is also one of the important function of marketing. Then we have arrived at yesterday. What we did? Two days before yesterday. Pricing of the product. सामान बनके तैयार है, अब आपने उसका एक रेट डिसाइड करना है, एक प्राइस डिसाइड करना है जिस प्राइस पे वो मार्केट में बिकेगा. यस, दिस पॉइंट आई वाज वेटिंग फॉर, दैट इज प्रमोशन. जैसे ही सामान बनके तैयार हो गया, आपने उसका प्राइस फिक्स कर लिया, नाउ यू नीड टू प्रमोट इट. हमारी बुक में मैंने उस दिन भी बात करी थी, उसने थर्ड पॉइंट फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन बना दिया, जबकि पहले क्या बनना चाहिए था, प्रमोशन. बिकॉज फर्स्टली यू नीड टू एडवर्टाइज. प्रमोशन का मतलब क्या, यू नीड टू एडवर्टाइज योर प्रोडक्ट.
आपने अपने प्रोडक्ट के बारे में लोगों को बताना है. और आज के जमाने में दिस इज एन एरा ऑफ एडवर्टाइजमेंट. विदाउट एडवर्टाइजिंग योर प्रोडक्ट हाउ कैन कंज्यूमर कम टू नो अबाउट योर प्रोडक्ट. ठीक है, यू नीड टू स्पेंड अ लॉट ऑन एडवर्टाइजमेंट कैंपेन इफ यू आर प्रोड्यूसिंग अ न्यू प्रोडक्ट और लॉन्चिंग अ न्यू प्रोडक्ट. आपको करोड़ों रुपए एडवर्टाइजमेंट कैंपेन पे खर्च करने पड़ेंगे लोगों के माइंड में अपने प्रोडक्ट की इमेज और अपनी जान पहचान बनाने के लिए. तो प्रमोशन इज वेरी वेरी एसेंशियल. Even a running company used to give the ad in newspaper or television screen, and nowadays even on FM radios, right? So promotion ka meaning yahan se pehle paragraph pe padh lete hain, then outrightly I will be coming to the last few pages whereby he is describing about promotion in detail. ठीक है, again this is our third element basically sequence wise. आपके book में जब उसने explain किया तो fourth element last में बना दिया इसे, though it is promotion. You know, four piece तो है done. जिनके पास थोड़ा पुराना एडिशन होगा ना वो प्रमोशन तक ही खत्म हो जाएगा. लेकिन हमारी बुक में पब्लिक रिलेशन भी है भाई. सो पब्लिक रिलेशन इज अनदर पी. हु इज वेटिंग? राणा, ओके लेट मी चेक. मैंने वेटिंग रूम अनेबल ही नहीं किया तो हाउ कम दे वेट? ओके, ऑल ऑफ देम आर जॉइनिंग, राइट. Yes, I was telling you one more topic, like fifth element भी बनता है public relation. तो जिनके पास पुरानी book है वो नए additions में से क्या करवा लेंगे, उस topic को xerox करवा लेंगे. हो सकता है आपकी book में हो. तो after completing promotion we will be starting a new topic, that is public relation. लेकिन पहले promotion का meaning देखिए. Promotion of a product and service involves informing the consumer about firm's product. मैंने भी यही बोला, how can consumer come to know what new you are producing unless and until you are not informing them. So it is a process of informing about your product to the consumer, about the features of your product and persuading them to purchase this product. Advertisement jab kisi celebrity se karwai chahti hai to hamare mind mein, audience ke mind mein yehi aata hai, ye product agar ye celebrity use kar raha hai to we should also try for it. Theek hai, so that's why they take the TV stars, they take the film stars in their advertisement so that they can have a long lasting impact on the mind of the audience, right? Youngsters mein young heroes or celebrities ke sath ad ko present kiya jata hai. Lekin advertisement ka you know apne aap mein drawback bhi hai, like if a celebrity is using cigarette on the screen, that will be having a bad influence on the youngsters. They will be considering ki agar ye film star cigarette pee raha hai to why not me, I should also try. तो कई बार इन एडवर्टाइजमेंट के नेगेटिव इंपैक्ट भी होते हैं. तो सच टाइप ऑफ एडवर्टाइजमेंट शुड नॉट बी शोन ऑन द टेलीविजन स्क्रीन. और गवर्नमेंट ने बैन भी लगा रखा है. अगर मान लो सिगरेट की एड आ रही है तो नीचे लिखा है स्मोकिंग इज नॉट गुड फॉर हेल्थ. अगर कोई अल्कोहलिक प्रोडक्ट की एड आ रही है तो नीचे लिखा है अल्कोहल कंजम्पशन इज नॉट गुड फॉर हेल्थ और इट इज हार्मफुल फॉर ह्यूमन हेल्थ, राइट? तो सच टाइप ऑफ इंस्ट्रक्शंस आर रिक्वायर्ड टू बी गिवन ऑन द स्क्रीन व्हेनेवर सच टाइप ऑफ सीन यू आर शोइंग टू द ऑडियंस. So what he says, the four important method of promotion, कितने ये चारों के बारे में हम पढ़ेंगे भाई. Advertisement, as मैं थोड़ा सा बता देती हूँ. Advertisement में हमारा face to face contact नहीं होता. Advertisement is being played on the screen and I just with remote change the channel. So कहाँ पे मेरे company को पता चला कि advertisement लोगों ने देखी भी कि नहीं? Newspaper में advertisement वाला page हम पढ़ते ही नहीं है, ठीक है? हाँ, कुछ ज्यादा कैची एडवर्टाइजमेंट हो, कुछ नया हो तो वी यूज टू सी. आपको पता आज से 3-4 साल पहले कुछ ऐसी एड बननी शुरू हुई थी जिसके जिसको प्ले करने के बाद में लिख देते थे टू बी कंटिन्यू. सो दैट क्रिएटेड अ क्यूरियोसिटी कि अब एड में कुछ नया क्या दिखाएंगे, ठीक है? या हमारे यूट्यूब पे कुछ मिनी एड्स आती हैं विच आर बींग रिलेटेड विद सम सोशल मैसेजेस, तो वो हमारा देखने को मन करता है. जो रूटीन वाली एडवर्टाइजमेंट है वी यूज टू स्किप. सो व्हेनेवर और एक मेरे माइंड में बात आ रही है, बहुत ही फेमस सॉन्ग है जैसे आशिकी 2 का, उसका जैसे सोनम कपूर एंड ऋतिक रोशन, कितने मिलियन व्यूज हैं और अल्टीमेटली वो एड है ओप्पो की, बिकॉज दैट गाय इज यूजिंग द ओप्पो फोन इन दैट सॉन्ग, राइट? हनी सिंह का सॉन्ग है, आप में से बहुतों ने देखा होगा, 3-4 साल पुराना है, राइट? तो इस तरह से अगर ऐसे मैसेजेस या ऐसी पिक्चराइजेशन के साथ कोई एड देते हैं तो दैट बिकम्स क्वाइट अट्रैक्टिव. लेकिन फिर से मैं बात करती हूँ कि एडवर्टाइजमेंट के थ्रू हमारी फेस टू फेस कॉन्टेक्ट नहीं होता, बायर और सेलर का आपस में फेस टू फेस कॉन्टेक्ट नहीं होता. बट व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पर्सनल सेलिंग? पर्सनल सेलिंग में यू विजिट टू द शॉप,
यू आस्क फॉर योर क्वेरीज एंड द सेलर टेल्स यू अबाउट द प्रोजेक्ट. ठीक है, बातचीत करके वो आपसे पूछता है आपको कैसा सामान चाहिए, हाउ कैन आई हेल्प यू, ही स्टार्टेड शोइंग द थिंग्स टू यू, दैट इज व्हाट फेस टू फेस कॉन्टेक्ट, एंड ही चेंज द टोन एज पर योर कन्वीनियंस. फॉर एग्जाम्पल, एक बहुत बुजुर्ग और एजेड पर्सन वहां पे लेना चाहता है सामान, तो वो उसके साथ उसी की भाषा में बात करेगा, बिकॉज फॉर एग्जाम्पल ही इज नॉट अंडरस्टैंडिंग इंग्लिश, ही इज नॉट अंडरस्टैंडिंग हिंदी इवन, सो ही विल स्टार्ट टॉकिंग इन पंजाबी. लेकिन एडवर्टाइजमेंट में ऐसा कोई चेंज ऑफ टोन नहीं रहता, बिकॉज एक ही एड बनी जाती है, चाहे वो बच्चे देख रहे हैं, चाहे बड़े देख रहे हैं, चाहे मिडिल एजेड देख रहे हैं, चाहे एजेड देख रहे हैं, तो वहां पे कुछ ऐसा चेंज ऑफ टोन नहीं रहता. पब्लिसिटी, फॉर अ लेमैन पब्लिसिटी एंड एडवर्टाइजमेंट कैन बी सेम, बट फॉर माई कॉमर्स स्टूडेंट पब्लिसिटी इज टोटली डिफरेंट. यू नो एडवर्टाइजमेंट इज ऑलवेज अ पेड फॉर्म ऑफ प्रमोशन, जिसके लिए कंपनीज पे करती हैं, बड़ी बड़ी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी की हेल्प लेती हैं, सेलिब्रिटीज को भी पे करती हैं, और हमेशा पेड फॉर्म रहती है. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ पब्लिसिटी? आई वॉच्ड अ मूवी, आई लाइक इट, आई जस्ट टोल्ड माई फ्रेंड दिस इज अ मस्ट वॉच मूवी, दिस इज व्हाट पब्लिसिटी. तो पब्लिसिटी इज ऑलवेज अ नॉन पेड फॉर्म ऑफ प्रमोशन, मीन्स लोग अपने व्यूज जब दूसरों को बताते हैं तो वो पब्लिसिटी है. कोई भी टीवी चैनल, किसी ऑटोमोबाइल कंपनी ने एक ऐसी गाड़ी लॉन्च करनी है जो बिना पेट्रोल और डीजल के चलेगी, पानी पे चलेगी, इट इज अ ड्रीम, द एग्जांपल आई एम कोटिंग, बट वो न्यूज चैनल उस कंपनी के प्रोडक्शन प्लांट पे जाते हैं और वहां पे सारा स्ट्रक्चर लोगों को, मतलब न्यूज अपने चैनल पे दिखाते हैं. तो इसके लिए कंपनी ने उस चैनल को नहीं पे किया, चैनल ने खुद कवर किया और कवरेज में उस ऑटोमोबाइल कंपनी के नए लॉन्च के बारे में लोगों को इन्फॉर्म किया. तो दिस इज व्हाट वी कॉल पब्लिसिटी. पब्लिसिटी के बारे में कभी भी किसी को पे नहीं करना होता. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेल प्रमोशन? इसमें मैं दो चार एग्जांपल्स आपको दे देती हूँ, अदरवाइज डिटेल में हमारे सिलेबस में टॉपिक है. बाय वन गेट वन फ्री, 20% एक्स्ट्रा, गेट द गिफ्ट वाउचर ऑफ ₹1000 फॉर एवरी फॉर नेक्स्ट परचेज. तो दीज आर द फ्यू, मैं इसको लालच बोलूंगी कि अपनी सेल को बढ़ाने के लिए आप अपने कस्टमर्स को कुछ ग्रेड देते. स्क्रैच कार्ड करवाना दिवाली के सीजन में, ठीक है, 2 nights एंड 3 days का हॉलीडे पैकेज दे देना विद फैमिली, दीज आर सर्टेन सेल प्रमोशनल टेक्निक्स. सो दिस इज एन इम्पॉर्टेंट टूल विच इज बीइंग यूज्ड बाय बिजनेस हाउसेज टू प्रमोट द सेल, टू इंक्रीज द सेल, टू इंक्रीज द प्रॉफिटेबिलिटी विद सम स्पेशल मोटिव्स. So that is also one of the way to promote the goods, to promote the sale. A marketer has to take, जरूरी नहीं है कि आप किसी एक टेक्निक को यूज करो, जरूरी नहीं है कि इन चारों टूल्स को आप यूज करो, और हो सकता है आप चारों टूल्स को यूज भी करो. So we have 4 tools of promotion in our syllabus. A marketer has to take several crucial decisions in respect of promotion of the product. अगर कहीं सामान की promotion अच्छे ढंग से नहीं हुई तो सामान बिकेगा नहीं. लेकिन प्रमोशन करते हुए आपने अपना बजट माइंड में रखना है, आपने ब्लाइंडली उस पे स्पेंड नहीं करना. कौन से प्रमोशनल टूल आपके बजट में आते हैं आपने उसे ही यूज करना है. देन आई वॉज टॉकिंग अबाउट फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन, ऑलरेडी फिनिश्ड, 10th number पे है. प्रमोशन के बाद फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन होती है, पहले एड करेंगे फिर सामान को भेजना शुरू करेंगे प्रोडक्शन सेंटर से कंजम्पशन सेंटर तक. सो दिस टॉपिक ऑल्सो वी हैव डिस्कस इन डिटेल, राइट. 10th function, ट्रांसपोर्टेशन. मैं यहाँ सारे फंक्शंस ऑफ मार्केटिंग खत्म कर दूंगी. ट्रांसपोर्टेशन मैंने फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में आपको करवा ही दिया. इट इज अ प्रोसेस और इट इज एन इम्पॉर्टेंट एड टू ट्रेड, और वी कैन कॉल इट ऑक्सिलरी टू ट्रेड, विच हेल्प अस टू ट्रांसफर द गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. हैड द ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी इज नॉट देयर, तो सामान प्रोडक्शन सेंटर पे ही पड़ा रहता, हमें वहां पे जाके सामान को खरीद के लेके आना पड़ता, पर जाने के लिए भी तो ट्रांसपोर्टेशन चाहिए, यू नो. ठीक है, सो ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटीज आर बीइंग यूज्ड एज पर द नेचर ऑफ द प्रोडक्ट. इफ द गुड्स आर पेरिशेबल इन नेचर देन दैट आर टू बी सेंट फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर विद द शॉर्टेस्ट पॉसिबल टाइम, एंड फॉर दैट यू विल बी चूजिंग बाय एयर. ठीक है, अगर सामान भारी भरकम है, बल्की है, तो रेलवे के थ्रू या बाय रोड एक जगह से दूसरी जगह भेजा जा सकता है. सो इट इन्वॉल्व्स फिजिकल मूवमेंट ऑफ गुड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, वेरी इजी टू डिफाइन. प्लस वन में क्या होता है, एड्स टू ट्रेड में, राइट. तो इसके बारे में डाउट नहीं होना चाहिए आपको. अ मार्केटियर फर्म हैज टू एनालाइज इट्स ट्रांसपोर्टेशन नीड. अगर आपका बजट अलाउ करता है तो आप अपनी गाड़ियां खरीद सकते हो, अगर आपका बजट अलाउ नहीं करता तो आप ट्रांसपोर्टेशन की फैसिलिटी किराए पे भी ले सकते हो. अ मार्केटिंग कंपनी हैज टू एनालाइज इट्स ट्रांसपोर्टेशन नीड आफ्टर कंसिडरिंग वेरियस फैक्टर्स, दैट इज नेचर. मैंने नेचर बता ही दिया, भारी भरकम सामान है तो बाय रोड या बाय रेलवे भेजोगे,
कॉस्ट एंड लोकेशन ऑफ द टारगेट मार्केट, टारगेट मार्केट मीन कहाँ तक सामान भेजना है, कितना खर्चा आएगा, एंड टेक डिसीजंस इन रिस्पेक्ट ऑफ द मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन, मोड बताई दिया बाय एयर बाय सी बाय वाटर कैसे जाएगा, अगर किसी दूसरी कंट्री में सामान भेजना है तो बाय सी भी जा सकता है, एंड अदर रिलेटेड एस्पेक्ट्स, देन स्टोरेज एंड वेयर हाउसिंग भी मैंने फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन में फंक्शन में करवा दिया. तो इट इज द प्रोसेस ऑफ स्टोरिंग द गुड्स. Why there is a need to store the goods? Because there is always a gap between production and the demand of the product. So that's why you need to be careful. You need to store the unsold stock in your godown so that their basic characteristics can be preserved, so that we can save them from spoilage, from destruction, etc. So this is what end of. मैंने बोला था 11-12 function है. So overall we have 12 functions of marketing. ठीक है, anybody from you can tell me the first four functions of marketing? Anybody? Raise hand. I'm just looking for the volunteers. First four functions of marketing, can you speak? Shashank Thapar. Unmute karo. Shashank, are you there? Shashank, are you listening? Very bad. पलक आप करो अनम्यूट. पलक अनम्यूट करो. सेकंड चाइल्ड डिडंट रिस्पॉन्ड. थर्ड चाइल्ड नंदनी अनम्यूट करो. तो फिर बच्चों की अवेयरनेस लगनी चाहिए क्या? यू टेल. आई शुड टू रिमूव दीज टू स्टूडेंट. नंदनी यू टेल. वन चाइल्ड हिमसेल्फ और हरसेल्फ लेफ्ट द मीटिंग. नंदनी यू टेल. नंदनी अनम्यूट करो. नो. लक्षित शर्मा आप अनम्यूट करिए बेटा जी. लक्षित शर्मा, सो फॉर दिस यू ज्वाइन द क्लास एज यू आर नॉट आंसरिंग. गुड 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 मॉर्निंग लक्षित शर्मा. लक्षित, कैन यू डिफाइन ट्रांसपोर्टेशन? गुड मॉर्निंग मैम. क्वेश्चन पूछते हैं ट्रांसपोर्टेशन को डिफाइन करो मैम. व्हेन वी मूव गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. ओके, इट इज अ प्रोसेस फॉर एग्जांपल मूवमेंट ऑफ गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. व्हाट इज द फर्स्ट फंक्शन? जतिन महाजन आप अनम्यूट करो. जतिन महाजन अनम्यूट करो बेटा जी. यस मैम. कैन यू टेल मी द मीनिंग ऑफ लेबलिंग? मीनिंग ऑफ लेबलिंग. मैम प्रोसेस ऑफ द लेबलिंग. हाँ, इट इज अ प्रोसेस ऑफ डिजाइनिंग द लेबल बोलना है. आगे बोलो लेबल में क्या क्या लिखा होता है जतिन. और जतिन महाजन बोल रहा है ना. हाँ, लेबल में क्या क्या लिखा होता बच्चे? व्हाट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन अ लेबल प्रोवाइड्स? जतिन करो अनम्यूट. व्हाट टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन अ लेबल प्रोवाइड्स? नाउ टेल. स्पीक मैम. टैगिंग. ओके, एनीथिंग एल्स? आप जरा अपने माइंड में लेके आओ एक लेस का पैकेट या एक सॉफ्ट ड्रिंक की बॉटल. क्या क्या लिखा होता है उस पे? जूस का पैकेट माइंड में लेके आओ. क्या क्या लिखा होता है? कभी लेबल पढ़ा आपने खरीदने से पहले? कभी लेबल पढ़ते हो? क्या देखते हो सबसे पहले? इवन आई बाय डेयरी मिल्क, आई बाय किंडर जॉय फॉर माई डॉटर, आई रीड मैन्युफैक्चरिंग डेट एंड एक्सपायरी डेट. आई बाय अ जैम बॉटल, आई रीड एक्सपायरी डेट, मैन्युफैक्चरिंग डेट. इवन मैं ब्रेड भी खरीदने जाती हूँ 30-40 रुपीज की, आई सी व्हेन इट गॉट पैक. ठीक है, और बेस्ट बिफोर कितने दिनों? आपको पता है ब्रेड की 3 या 4 दिन ही लाइफ रहती है. सो आई यूज, आई एम सपोज टू रीड. सो यू ऑल्सो एज अ कॉन्शियस कंज्यूमर सपोज टू रीड दीज थिंग्स, राइट? सो लेबल इज ऑलवेज इन्फॉर्मेटिव फ्रॉम कंज्यूमर पॉइंट ऑफ व्यू. बिल्कुल ठीक लिखा वैभव ने. इनग्रीडियंट्स, यूजेस, यूजेस मतलब डायरेक्शन टू यूज, कैसे यूज करना है, डेट ऑफ एक्सपायरी. बिल्कुल ठीक. गुड. सो बी अलर्ट वेन एवर आई स्पीक इन द क्लास बच्चा. ठीक है, और प्लीज जब टीचर अनम्यूट करने को बोलती है तो क्या करो? अनम्यूट. डायरेक्टली वी आर कमिंग टू द प्रमोशन.
राइट प्रमोशन पे चलते हैं. प्रमोशन वाला पेज निकाल लीजिए, मेरे को स्क्रॉलिंग में थोड़ा सा टाइम लग जाएगा. आप लास्ट वाले पेजेस पे आ जाइए, प्रमोशन पे आइए. फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन के इमीडिएटली बाद ही स्टार्टेड प्रमोशन. ये लेबलिंग है अभी, ये फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन है, चैनल्स हैं. यस कंपोनेंट्स हो गए, ट्रांसपोर्टेशन वेयर हाउसिंग यहीं पे था. इन्वेंट्री कंट्रोल हो गया. यस हियर कम्स प्रमोशन राइट. सो लेट मी टेल यू, ऑन वन साइड वी हैव अ मार्केटियर. एक साइड पे मेरे पास कौन है, मार्केटियर है. ही इज अ मार्केटियर. मार्केटियर मीन सेलर एंड ही इज द कस्टमर लाइक यू एंड मी. मैंने सामान खरीदना है, इसने सामान बेचना है. एंड बीच में चार मोड है इसके पास, जिसे वो प्रमोशन में. ओवरऑल चैप्टर मार्केटिंग मिक्स से रिलेटेड है, जिसमें चार पीस हैं और प्रमोशन अपने आप में एक मिक्स है क्योंकि उसके भी चार एलिमेंट्स राइट. सिमिलरली फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन इज ऑल्सो मिक्स, यू नो अनदर नेम ऑफ फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन कैन बी इवन प्लेस मिक्स. तो लेट मी टेल यू अबाउट फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन का दूसरा नाम प्लेस मिक्स भी है भाई. हाँ, ये आपको याद होना चाहिए. और क्यों प्लेस मिक्स कहते हैं आई विल टेल यू, नहीं तो मैं भूल जाऊंगी, फिर प्रॉब्लम आएगी अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाएगा. फिजिकल डिस्ट्रीब्यूशन यस्टरडे वी कंप्लीटेड अदरवाइज इज ऑल्सो नेम्ड, बुक में लिख लो सभी लोग, एज प्लेस मिक्स. वाई प्लेस मिक्स? Because you have to send the material from one place to another here. You even create place utility here. जहां पे सामान की जरूरत है, इस सामान को उठा के वहां पे पहुंचाना है. So this P can even be named as physical distribution or can be named as place mix, right? So place mix is also named as physical distribution or vice versa is there. Then we arrived here at which mix? Promotion mix. Promotion mix. आगे उसके कितने एलिमेंट्स हैं बेटा जी? We have four elements of it, and that four elements are अभी बताया advertisement. This is advertisement. Personal selling. जहां पे फेस टू फेस कॉन्टेक्ट रहता है. प्रमोशन जो हम खुद नहीं करते, लोगों को हमारा सामान पसंद आता है. मैं किसी सैलून में जाती हूँ और मेरे को उसकी सर्विसेज पसंद आती है, आई यूज टू रेफर द नेम ऑफ दैट सैलून इवन इन माय फ्रेंड्स टू. ठीक है, आई बॉट अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट फ्रॉम सम कन्फेक्शनरी शॉप एंड आई लाइक द टेस्ट ऑफ दैट मटीरियल. आई जस्ट रेफर और टेल कि यस इस शॉप से ये सामान बढ़िया मिलता है. सो दिस इज व्हाट वी कॉल आई एम डूइंग प्रमोशन राइट. I watch some web series and a show on the television. Yeah, मैंने YouTube पे कोई link ऐसा देखा, मेरे को अच्छा लगा. I used to tell to others. This is what promotion. मेरे को किसी ने नहीं बोला, मेरे को किसी ने pay नहीं किया. Right? तो जब public word से बना ना publicity, public के views एक जगह से दूसरी जगह travel होते हैं without any payment. That is what we call publicity. And you know, publicity can be positive as well as negative. ठीक है, जब आप किसी चीज की अच्छाइयां दूसरों को बताते हो तो वो पॉजिटिव पब्लिसिटी है. जब आप उस चीज की खामियां दूसरों को बताते हो कि इस टॉप पे कभी नहीं जाना, मैंने कल ही केक का पैकेट लिया, उसमें फंगस लगी हुई थी एंड ही हैज नॉट इवन रिफंडेड द मनी टू मी एटसेट्रा एटसेट्रा. ही वाज सो रूड, द सेलर वाज सो रूड टू मी व्हेन आई फाइल्ड द कंप्लेंट अगेंस्ट हिम एटसेट्रा एटसेट्रा, देन दैट विल बी अ नेगेटिव पब्लिसिटी राइट. सो फोर्थ इज पब्लिसिटी. Then we have sales promotion. Right? So these are the four elements which we will be doing under this topic. Let me open the same page. So this I have, right? This is advertisement. This is personal selling. I wrote on my whiteboard as well. This is publicity. And afterwards we have sales promotion. So turn wise we will be reading about it. And you know, publicity is
part of our syllabus, but advertisement के objections हमारे syllabus में से delete हो चुकी हैं. So we are picking advertisement. But before that, he wrote about this promotion mix, and that I will read. Promotion mix क्या है? क्योंकि mix है, तो it is a combination of so many tools which are being used by the marketer or seller to promote its sale, to promote its profitability. अपने profit को बढ़ाने के लिए, sale को बढ़ाने के लिए हमारा marketer जो tools use करता है, ठीक है, अपनी सेल को प्रमोट करने के लिए, अपनी सेल को इंक्रीज करने के लिए, उन सारे टूल्स के कॉम्बिनेशन को हम प्रमोशन मिक्स कहते हैं. इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ प्रमोशनल टूल्स यूज्ड बाय एन ऑर्गेनाइजेशन टू अचीव इट्स कम्युनिकेशन ऑब्जेक्टिव. कम्युनिकेशन ऑब्जेक्टिव क्या है? अपना मैसेज दूसरों तक पहुंचाना. वेरियस टूल्स ऑफ कम्युनिकेशन आर बींग यूज, उसने चारों के नाम लिख दिए. दीज टूल्स आर ऑल्सो कॉल्ड द एलिमेंट्स ऑफ प्रमोशन मिक्स एंड कैन बी यूज इन डिफरेंट कॉम्बिनेशन. जरूरी नहीं है कि आप चारों यूज करो, और जरूरी हो भी सकता है कि आपको चारों की जरूरत हो. सो इट डिपेंड्स अपॉन योर विश. बिफोर गोइंग टू रीड व्हाटएवर ही हैज रिटन इन दैट पैराग्राफ ऑफ एडवर्टाइजमेंट, आई एम गोइंग टू रीड द डेफिनेशन. डेविड ओजिलवी, ओजिलवी हाउ ही डिफाइंड, इफ यू आर ट्राइंग टू पर्सुएट पीपल टू डू समथिंग, अगर आप दूसरों को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे हो कि ऐसे करो और आपको ऐसा करना चाहिए, या आप उन्हें कन्विंस कर रहे हो कि आप ये सामान खरीदो, इट सीम्स टू मी, ऑथर कहता है तो मेरे को लगता है, यू शुड यूज देयर लैंग्वेज. आपको उनकी भाषा में ही बात करनी चाहिए. लाइक बच्चों का कोई प्रोडक्ट अगर आप टीवी पे एडवर्टाइज कर रहे हो तो कार्टून और एनिमेशन में करो, उनके फेवरेट कार्टून कैरेक्टर की हेल्प से करो. दैट विल बी हैविंग अ लॉन्ग लास्टिंग इम्पैक्ट ऑन द व्यूअर्स. बच्चे उस एड को देखेंगे भी और अपने पेरेंट्स के पीछे भी पड़ेंगे कि हमें ये सामान चाहिए, बिकॉज इसमें मेरा फेवरेट कार्टून कैरेक्टर है, साथ में गिफ्ट मिल रहा है, दिस और दैट. कॉम्प्लेन की एड दे रही हो, बॉर्मिटा की एड दे रही हो, साथ में उनके कैरेक्टर कार्टून कैरेक्टर से रिलेटेड कोई कार्डबोर्ड दे दिया, या साथ में लंच बॉक्स फ्री दे दिया, वाटर बॉटल फ्री दे दिया, एटसेट्रा एटसेट्रा. तो हमेशा एडवर्टाइजमेंट करते हुए उनकी भाषा में बात करनी है ताकि व्यूअर्स उसे समझ सके. एंडी ट्रेविस कैसे कहते हैं इसको, वी फाइंड दैट एडवर्टाइजिंग वर्क्स द वे ग्रास ग्रोज. जैसे लॉन में ग्रास अपने आप उगता और बढ़ता है, उसी तरह से एक बार अगर एडवर्टाइजमेंट का पॉजिटिव इम्पैक्ट है तो वो दूसरों के ऊपर अपना इन्फ्लुएंस डालेगी. यू कैन नेवर सी इट. जैसे ग्रास की ग्रोथ आपको सिर्फ महसूस होती है, बट एवरी वीक यू हैव टू मो, यहाँ पे मूव नहीं आना, मो द लॉन. कहता हमें ऐसे नहीं पता चलता, ग्रास का भी इतना बड़ा बड़ा थोड़ी ना होता है, ग्रास ग्राउंड के लेवल का ही रहता है, लेकिन क्योंकि वो बढ़ जाता है तो मेरे को हर वीक उसे मोइंग उसकी करनी पड़ती है, मींस उसकी कटिंग करनी पड़ती है. सिमिलरली एडवर्टाइजमेंट का हमें ऐसे बेनिफिट नहीं मिलता, पता चलता, लेकिन जब हर वीक या हर महीने मेरी सेल बढ़ती है तो इट हैपेंस ड्यू टू व्हाट एडवर्टाइजमेंट, द वे ही रिलेटेड द थिंग्स. ठीक है, जैसे ग्रास की ग्रोथ का कहता है सच नहीं पता चलता, लेकिन जब मैं हर हफ्ते उसकी मोइंग करती हूँ तो मेरे को पता है कि उसकी लेंथ क्या हो गई है, बढ़ गई है. सेम इज विद व्हाट एडवर्टाइजमेंट. एडवर्टाइजमेंट का बेनिफिट ऐसे नहीं पता चलता, बट व्हेन वी कैलकुलेट द सेल or profit of our organization and we compare it before advertisement's profit. Advertisement se pehle ke profit ke saath compare karte hain to we find a rise in it. This is what we call benefit of advertisement. Right? So, advertising. We generally come across hundreds of advertisement messages, chahe wo aapke online messages hain, ya TV screen pe hain, ya FM pe hain, ya journal magazines mein aap dekhte ho, ya newspaper mein daily dekhte ho. Which tells us about various products. अपने product को हर advertisement में अच्छा बताया जाता है और दूसरे के product को हमेशा बताया जाता है घटिया. Such as soaps, detergent powder, soft drinks and services की भी even ad होती है. LIC भी तो अपनी policy की ad देता है. SBI bank भी तो अपने deposits की ad देता है. Even SBI ने भी अपना insurance plan अगर start किया है, pension plan start किया तो वो भी तो ad देता है. Advertisement is perhaps the most commonly used tool of promotion. Name the most commonly used tool of promotion, then your answer will be advertisement. Yes, it is an impersonal form of communication. Impersonal means mera face-to-face contact nahi hota buyer ka aur seller. Lekin when I talk about the personal selling, so I personally visit to my seller's shop and I ask him about the product I need. And he tells me about the different varieties of that product. It means ki we have the personal communication. We have the face-to-face communication. So that is personal selling is a personal form of communication and it is impersonal form of communication which is paid for by the marketer. Seller or sponsor iske liye payment karte hain apne product ko promote karne ke liye. The most common modes of advertisement are newspaper, journals, magazines, TV and radio. Main pehle bata chuka hu. Ya pamphlets baant ke bhi.
कुछ नया आपके एरिया में रेस्टोरेंट खुला है तो न्यूज़पेपर में उसके पैम्फलेट्स और ब्रोशर्स आते हैं ना, तो कोई रियल एस्टेट का किसी ने बिजनेस स्टार्ट किया है तो वो न्यूज़पेपर में अपने पैम्फलेट्स और ब्रोशर्स क्या करवाता है, डिस्ट्रीब्यूट करवाता है. सो दिस इज व्हाट वी कॉल एडवर्टाइजमेंट. इट इज एन इम्पर्सनल फॉर्म ऑफ कम्युनिकेशन एंड इट इज द मोस्ट कॉमनली यूज्ड टूल फॉर प्रमोशन बाय द बिजनेस टाइकून्स, बाय द बिग बिजनेस टाइकून्स, राइट. रेस्ट ऑफ द थिंग्स वी विल कंटिन्यू बाय टुमारो. सो यहां तक अगर आपका कोई डाउट है, एनी प्रॉब्लम, एनी डाउट यू मे आस्क. Your confusions, your doubts, your queries, you are always welcome.